सो हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। और देखिए सुबह का 7 बजने वाला है और हम लोग के घर के पास से कुछ इस तरह से दिख रहा है। देखिए ये सूरज है और सुबह का समय है। देखिए कितना अच्छा मौसम किया आज। और ये पेड़ पूरा नेचर का फील हो रहा है, चिड़िया का चहचहाना और ये सूरज बहुत ही अच्छा लग रहा है। और इधर देखिए